अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। हम भी अल्लाह के करम से ठीक हैं। आज हम आपको दिखाएंगे कि बारिश के बाद मौसम कैसा होता है। देखिए गलियों में पानी भरा हुआ है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। देखें कैसे तालाब का मंजर पेश कर रहे हैं ये शहर। शायद तो